टाइपिंग करने के लिए इतना हेवी सिस्टम? ओ भाई। हाँ भाई, चलो शुरू से शुरू करते हैं। देखो, हम बिल्ड कर रहे कस्टमर के हिसाब से बेसिक काम वाला सिस्टम, लेकिन लेटेस्ट में। इसमें प्रोसेसर यूज किया i5 12F सीरीज वाला, रैम 16GB, वो भी DDR5 में, 1TB का SSD, DDR5 वाला मदरबोर्ड B760। ऐसे तो डिस्प्ले आएगा नहीं, तो 710 ग्राफिक्स कार्ड सिर्फ डिस्प्ले के लिए, गीगाबाइट पावर सप्लाई 550 वाट। फटाफट से प्रोसेसर, रैम, SSD, फैन लगा के कैबिनेट में असेंबल कर दिए। अभी तो बेसिक काम के लिए ले जा रहे कस्टमर लेटेस्ट पीसी, लेकिन काम बढ़ेगा तो अपग्रेड भी करना है। फटाफट से इस सिस्टम में टैली, टाइपिंग मास्टर और पढ़ाई लिखाई का सारा सॉफ्टवेयर डाल दिए। खैर, एक चीज बताना, तुमको इस कॉन्फ़िगरेशन में पीसी मिल जाए तो तुम क्या करोगे? और हाँ, ये वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक ठोक देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।